बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तो गाइस अभी ना कंजेनिटल लीजन ऑफ लैरिंक्स इसके बारे में जो है ना, और स्टाइएटर जो इंस्पायरेटरी मूवमेंट के दौरान जो गंदी गंदी आवाज़ें आती हैं सांस लेते हुए, उसके बारे में हम डिस्कस करना है। जल्दी से इसको करते हैं, बस ज़्यादा बड़ा भी नहीं होगा हमारे पास। देखो, कंजेनिटल लीजन्स के अंदर पहले हम देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं। इसके अंदर ना एक हमारे पास टॉप ऑफ द लिस्ट है लेरेंगो मलेशिया। ठीक है, लेरिंगो मलेशिया, बताता हूँ क्या होता है। फिर हमारे पास होती है कंजेनिटल वोकल कॉर्ड की पैरालिसिस। कंजेनिटल वोकल कॉर्ड पैरालिसिस आएगी। फिर हमारे पास ये सारी की सारी ना पैदाइशी तौर पे है। फिर नंबर थर्ड पे वो कहता है हमारे पास आएगी कंजेनिटल सबग्लॉटिक स्टीनोसिस। सबग्लॉटिक स्टीनोसिस। फिर लेरेंजियल वेब, वहाँ पे कोई अजीब सी वेब जिनके अंदर ना प्लूमर विंसन सिंड्रोम होते हैं ना, उनके अंदर मोस्टली देखा गया लेरेंजियल वेब बन जाएगी। फिर सब ग्लॉटिक हेमेंजियोमा, सब ग्लॉटिक हेमेंजियोमा मतलब कोई वेसल से हमारे पास है। फिर लेरेंजियो एसोफिजियल क्लेफ्ट हो सकता है, लेरेंजियो एसोफिजियल क्लेफ्ट आ सकता है। फिर लेरेंगो सील आ सकता है। एंड लास्ट बट नॉट लीस्ट लेरेंजियल सिस्ट हो सकता है। तो ये सारी की सारी मतलब एक एल है, दूसरा एल, तीसरा एल, चौथा एल और पांच, हमारे पांच यानी एल है। फिर हमारे पास दो एस हैं और एक सी आ जाता है। ठीक है, तो सी से कंजेनिटल वोकल कॉर्ड पैरालिसिस, सी से कॉर्ड आता है ना, तो कॉर्ड की पैरालिसिस करा देनी है। एस से हमारे पास सब ग्लॉटिक और सब ग्लॉटिक हेमरेजिक हेमेंजियोमा और एक हमारे पास स्टीनोसिस। फिर एल से लेरेंजियोमलेशिया, लेरेंगियल ओसोफिगल क्लेफ्ट, लेरेंगोसील और लेरेंगियल सिस्ट हो गया। ठीक, अब सबसे पहले टॉप ऑफ द मशहूर ज़माना लेरेंगोमलेशिया के बारे में बात करते हैं। बेसिकली ये कंजेनिटल अबनॉर्मेलिटी है जिसके अंदर ना एक्सेसिव फ्लैसिडिटी हो जाती है। मतलब हर चीज़ जो है ना ढीली ढाली हो जाएगी। तो एक्सेसिव हमारे पास फ्लैसिडिटी हो जाएगी किस चीज़ की? सुप्राग्लॉटिक लेरेंक्स जो होता है ना, लेरेंक्स के ऊपर जो सुप्राग्लॉटिक लेरेंक्स है ना, उसकी हमारे पास होगी। विच इज सक्ड इन ड्यूरिंग इंस्पायरेशन। अब वो जब इंस्पायर करेगा हवा को, वो इतना ढीला ढाला है कि ये भी अंदर ही सक करके यूँ बंद हो जाएगा पाइप की तरह। देखो जिस तरह पेप्सी का पाइप होता है ना, ठीक है, आपने कभी स्ट्रॉ के साथ पेप्सी पी हो या जूस का डब्बा पियो, जब वो आप बहुत ज़्यादा जो है ना वो खींचते हैं तो पैप बिल्कुल पिचक जाता है, आपस में मिल जाता है। सेम यही कंडीशन इसमें होगी कि ड्यूरिंग एक्सेसिव इंस्पिरेशन ये आग के साथ ही जो है ना वो हमारे पास सक सक कर देगा। ठीक है, जिसकी वजह से हमारे पास क्या होगा, खौफनाक किस्म की आवाज़ें आएंगी और इवन हमारे पास स्टाइडर होगा और साथ में वो कह रहा है हमारे पास साइनोसिस होगी। ज़ाहिर बात है जब सांस ही अंदर नहीं जाएगा तो साइनोसिस हो जाएगा, नीला नीला होना जब शुरू हो जाएगा बंदा। फिर साइनोसिस जो है ना कब ज़्यादा बढ़ती है? जब बच्चा जो है ना वो क्राई करता है। क्राइंग के दौरान इतना शदीद नीला किस्म का हो जाता है ना, उसकी माँ परेशान हो जाती है। फिर लेकिन जब उसको हम कहते हैं कि उल्टा लटाते हैं तो फिर कोई ना कोई इसका ठीक हो जाता है। अब ये डिज़ीज़ जो है ना वो बर्थ के ऊपर जो है ना मोस्टली मैनिफेस्टेशन इसकी होती है और हमारे पास वो कहता है आहिस्ता-आहिस्ता 2 सालों के अंदर ना लेरेंक्स इतने काबू में आ जाते हैं कि वो ठीक हो जाते हैं। तो 2 साल के अंदर-अंदर ये खुद ब खुद भी ठीक हो जाती है। अच्छा, इसके लिए अगर ज़्यादा मसला है तो आपने ना डायरेक्ट लेरेंगोस्कोपी जब आप करते हैं ना, ठीक है, तो आपको वहाँ पे क्या दिखेगा? एक तो जो एपिग्लॉटिस है ना, ठीक है, वो पिचक-पिचक के इलॉन्गेटेड हो चुका होगा। इसके अलावा उसके अंदर कर्लिंग आ जाएगी, ठीक है, कर्ल्ड होगा अपने ही ऊपर, ओमेगा शेप्ड हमने देखा ना, ओमेगा शेप्ड हमारे पास ये आ जाएगा, ठीक है। साथ में वो फ्लोपी एराई एपिग्लॉटिक फोल्ड होगा और हमारे पास एरेटिनाइड जो है ना उसकी प्रोमिनेंस हो जाएगी। ये बस ये कार्टिलेजिस जो है ना उसकी प्रोमिनेंस करवा देनी है, तो आपके पास ये होगा। ट्रीटमेंट क्या है आपने? वही है, कंजर्वेटिव आपने ट्रीटमेंट करनी होती है, लेकिन अगर ज़्यादा साँस का मसला हो जाए तो इमरजेंसी के अंदर आपको ट्रेकियोस्टमी भी करनी पड़ जाती है। ये था हमारे पास सारे का सारा लेरिंगोमलेशिया के बारे में। अच्छा, सेकंड बात हमने की है कंजेनिटल वोकल कॉर्ड की। हमारे पास क्या है? पैरालिसिस। इसके अंदर क्या होगा बेसिकली, बर्थ के ऊपर जो है ना वो ट्रॉमा हो गया है, ठीक है? और एट बर्थ जब ट्रॉमा हो जाता है किसी भी वजह से, आया कि दाई ने जो है ना वो खींचातानी की है, जो कुछ भी किया, गर्दन को खींचा ज़्यादा, तो रिकोरेंट लेरेंजियल नर्व जो है ना वो ओवर स्ट्रेच हो जाती है, ठीक है? तो रिकोरेंट लेरेंजियल नर्व
इसकी ओवर स्ट्रेचिंग की वजह से या फिर जो फोर्सेप डिलीवरी होती है, उन्होंने सर के ऊपर फोर्सेप लगाया तो गर्दन के ऊपर भी लग गया, ठीक है। तो वो फोर्सेप के साथ अंदर जो है ना ये लिकोरेंजियल नर्व की इंजरी आ गई, तो हमारे पास वोकल कॉर्ड पैरालिसिस हो जाएगा, वो बोलने से बंदा गया। फिर कंजेनिटल सब ग्लोटिक स्टीनोसिस में कह रहा है ड्यू टू अबनॉर्मल थिकनिंग ऑफ दी, ये वाली सब ग्लोटिक कंजेनिटल सब ग्लोटिक स्टीनोसिस में क्या है कि थिकनिंग है ना क्रिकाइड कार्टिलेज की बहुत ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। जब वो थिकन ज़्यादा हो जाएंगे, जितना वो ज़्यादा थिक होंगे उतना उन्होंने रास्ता को ब्लॉक करना है, तो वो स्टीनोसिस की तरफ जाना शुरू कर देगा। पेशेंट किस तरह पहचान करेगा? डिस्निया मतलब डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग प्लस वो स्टाइडर, जब वो इंस्पायर करेगा, ठीक है, तो उसके अंदर खौफनाक आवाज़ें जो है उसके गले से आएंगी। तो क्राइस में कहता है वो नॉर्मल होती है, इसके अंदर ज़्यादा नहीं इतना मसला होता ना। बाकी और क्या है? बस ठीक है। फिर हमारे पास है लेरेंजियल वेब। ये मोस्टली जो है ना वो जब हमारे पास इनकम्प्लीट रीकैनलाइजेशन ऑफ लेरेंक्स होती है ना छोटे बच्चों में ना, लेरेंक्स की पहले बंद होती है, उसके अंदर फिर केनाल बनती है जिसे हम रीकैनलाइजेशन कहते हैं। तो अगर वो इनकम्प्लीट रीकैनलाइजेशन हो जाए तो इसकी वजह से एक वेब अंदर रह जाती है जिसे हम कहते हैं लेरेंजियल वेब है, और ये वही एयरवे को ऑब्स्ट्रक्शन करेगा, और बच्चा क्राई भी करेगा तो बड़ी वीक सी क्राई करेगा, ठीक है, हल्का हल्का, उससे रोया भी नहीं जाता सही से। फिर एफोनिया और डेटिंग फ्रॉम दी बर्थ होगा, ठीक है, उसके वही बात है, सांस लेने में मसला होगा और आवाज़ में भी मसला होगा। ट्रीटमेंट क्या है इसकी? डिपेंड करता है कि इसके अंदर कितनी ज़्यादा थिकनेस है वेब की, तो इसके ऊपर ट्रीटमेंट डिपेंड करती है। अगर तो थिन वेब है तो उसको हम ना नाइफ के ज़रिए कट कर देते हैं और साथ में CO2 लेज़र लगा देते हैं तो आपका काम हो जाता है। लेकिन अगर थिक है तो इसके लिए हमें लेरेंगो फिशर और प्लेसमेंट ऑफ द सिलिकॉन कील हमें लगाने पड़ते हैं ताकि वो अपनी जगह पे जो है ना वो हमारे पास आ जाए। ये हमारे पास है। फिर हमारे पास है सब ग्लोटिक हिमेंजियोमा के बारे में बात। इसके अंदर वो कह रहा है कि ये भी कंजेनिटल है, पेशेंट एसिम्प्टोमेटिक रहता है 3 से 6 माह तक। उसके बाद जब वो हिमेंजियोमा जो है ना वो अपनी साइज़ में बढ़ना शुरू करे ना डेवलपमेंटल के दौरान, तो उसके वक्त मसला होता है बच्चे को। तो डायरेक्ट लेरेंगोस्कोपी जब आप करते हैं, गले के अंदर लेरेंगोस्कोप डालते हैं, तो आपको हिमेंजियोमा तो मतलब रेडिश रेडिश कुछ ना कुछ ना रेड ब्लू मास आपको वोकल कॉर्ड के ऊपर प्रॉपर नज़र आता है। अभी मेरा भी क्यों गला दर्द कर रहा है यार। ट्रेक्योस्टमी आप कर लेंगे ट्रीटमेंट में, ठीक है, ट्रेक्योस्टमी कर लेंगे, साथ में हमने स्टीरॉयड थेरेपी देनी है, साथ में आपने CO2 लेज़र दे के ना इसको एक्सरसाइज कर देना है, इस हेमेंजियोमा को पकड़ के तोड़ फोड़ देना है। नेक्स्ट वो कह रहा है लेरेंगो एसोफेजियल क्लेफ्ट के बारे में, हमारे पास ये कहानी आ जाती है। इसके अंदर क्या है? फेलियर ऑफ फ्यूजन ऑफ क्रिकाइड लेमिना ना, ठीक है, जो हमारे पास क्रिकाइड लेमिना है वो कह रहा है उसकी क्रिकाइड कार्टिलेज है, उसके ऊपर लेमिना था, क्रिकाइड लेमिना, उसका फेलियर हो जाता है, फ्यूज़ नहीं हो पाती सही तरह से, जिसकी वजह से वो कह रहा है कि पेशेंट को बार बार ना नमूनिया का नमूनाइटिस के साथ आता है ये, और इसके रिपीटेड एस्पिरेंट्स से कफिंग उसको बहुत ज़्यादा होती है, चोकिंग हो जाती है, जी का सांस बंद होता है, साइनोसिस के साथ आता है, यही बातें हैं। लेरेंगो सील का मतलब है हमारे पास सील मतलब तोड़ दो, खोल दो हर चीज़। लेरेंगियल डायलिटेशन हो जाती है लेरेंजियल सैक्यूल की, जो कि एक्सटेंड करती है थायराइड कार्टिलेज और वेंट्रिकल के दरमियान, ठीक है। यहाँ पे आप कह दें कि हमारे पास लेरेंजियल जो सैक्यूल है और उसकी जो है ना वो ओवर डायलिटेशन हो जाती है बस, और इसकी वजह से वो थायराइड कार्टिलेज और वेंट्रिकल के दरमियान एक्सटेंशन हो जाती है। लेरेंजियल सिस्ट लास्ट पे रह जाता है। ये कहता है अराइज करती है फ्राम एराई एपिग्लॉटिक फोल्ड में, और ये हमारे पास ब्लूइश जो है ना फ्लूइड फील्ड स्मूथ स्वेलिंग होती है सुप्राग्लॉटिक लेरेंक्स के ऊपर, ठीक है, जो सुप्राग्लॉटिक लेरेंक्स है ना उसके ऊपर वो कहता है हमारे पास ब्लूइश फ्लूइड फील्ड स्मूथ स्वेलिंग आपको नज़र आती है, ठीक है। रिस्पायरेटरी साथ में ऑब्स्ट्रक्शन होगी, सही है। फिर वो कह रहा है कि नीडल एस्पायरेशन जब आप करेंगे ना तो इंसिजन या ड्रेनेज ऑफ द सिस्ट जो है ना हमें प्रोवाइड करती है इमरजेंसी एयरवे। जब इमरजेंसी में होते तो हमें जो है ना वो इंसिजन करनी पड़ती है, ड्रेनेज करनी पड़ती है। बाकी ये ट्रीटमेंट ये है कि डी रूफिंग कर दे, सिस्ट को निकाल दो, आपके पास सारे का सारा काम ठीक हो जाता है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है स्टाइडर स्टाइडोर। ओके जी, जो हमारे पास होता है स्ट्रेडर, STRIDOR स्ट्रेडर, बेसिकली ये क्या है? नॉइसी जो है ना रिस्पायरेशन है, ठीक है, जो कि प्रोड्यूस होती है ड्यू टू टर्बुलेंट एयर फ्लो।
मतलब एक लेमिनर होता है, एक हमारे पास टर्बुलेंट होता है, मतलब घूम घूम के हवा आ जाती है, आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा। तो हमारे पास जो टर्बुलेंट एयर फ्लो है ना, इसकी वजह से हमारे पास नाइसी रिस्पायरेशन होती है। वजह क्या है? नैरोड जो है ना एयर पैसेज हमारे पास होते हैं, नैरोड एयर पैसेज होता है, ठीक है। इट कैन बी हेड ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, ठीक है, एक्सपायरेशन, या फिर दोनों के अंदर जो है ना वगैरह हमें सुनाई दे सकती है, कोई इसके लिए लिमिटेड नहीं है। अच्छा, फिर इसी वजह से इसको हमने ना दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। वो कह रहा है एक हमारे पास होते हैं, अगर तो इंस्पायरेशन में होगा तो उसको हम कहेंगे इंस्पायरेटरी स्टाइडर, ठीक है। अगर एक्सपायरेशन के दौरान होगा तो इसे हम कहेंगे एक्सपायरेटरी स्टाइडर। अच्छा, जो इंस्पायरेटरी होता है ना, ये प्रोड्यूस होता है इन ऑब्स्ट्रक्टिव लीजन। अगर किसी को ना ऑब्स्ट्रक्टिव लीजन हो ना, उसके अंदर हमारे पास इंस्पायरेटरी स्टाइडर होता है। इसमें कौन कौन सी लीजन आ जाती है? वजह क्या है? सुपराग्लॉटिक लीजन हो सकती है, या फिर हमारे पास फेरेंक्स के ऊपर कोई ना कोई मसला होता है, जिस तरह लेरेंगो मलेशिया हमने अभी लास्ट देखा ना, लेरेंगो मलेशिया हो सकता है, या रेट्रोफेरेंजियल एब्सेसिस, मतलब फेरेंक्स के अंदर कोई पस वगैरह पड़ी हुई है, तो वो क्या करेगी? वो उसको रोकेगी, जिसकी वजह से हवा जो सीधी जा रही थी उसको टर्बुलेंट बना देगी और हमारे पास अजीब अजीब सी आवाज़ आएंगी। एक्सपायरेटरी स्टाइलर में क्या कह रहा है कि लीजन इन दी थोरेसिक ट्रेकिया, ठीक है, या फिर प्राइमरी या सेकेंडरी ब्रोंकाई के अंदर अगर कोई मसला हो ना, तो वहाँ पे मतलब नीचे नीचे वाले इलाके में अगर मसला हो तो एक्सपायर करते हुए वो आपको सीटी की जिस तरह आवाज़ देती है। या फिर कह रहा है कि अगर कोई ना फॉरेन बॉडी जो है ना लंग्स के अंदर, तो इसके अंदर भी ना एक्सपायर करते हुए आपको बहुत ज़्यादा चीज़ होती है। फिर बाईफेजिक भी हो सकती है स्टाइडर, मतलब दोनों में होता है, आते हुए भी जाते हुए भी। तो थर्ड नंबर पे इसकी टाइप यहाँ पे आप ऐड कर लो, हमारे पास होगी जिसे हम कहते हैं बाईफेजिक। बाईफेजिक कब होती है? मतलब आते हुए भी जाते हुए भी हवा ने शोर करके ही जाना है, तो वो किन किन कंडीशन में होती है? वो हमारे पास कहता है जब वोकल कार्ड का मसला हो। सारी बात है, वोकल कार्ड में हवा लगेगी भी आते हुए भी जाते हुए, तो वोकल कार्ड का मसला हो, सर्वाइकल ट्रेकिया का मसला हो, या लेरेंक्स के ऊपर ना पेपिलोमास बने हो, ठीक है, या फिर वोकल कार्ड की हमारे पास पैरालिसिस हो, ठीक है, ये सब ग्लॉटिक जो है ना वो स्टीनोसिस हो, ठीक है। तो इसके अंदर सारी की सारी होती है। तो अभी तक ना हमने दो तरह की स्टाइडर पढ़े हैं, एक कंजेनिटल, एक एक्वायर्ड। अच्छा, यहाँ पे ना आपको मैं एक टेबल दिखाता हूँ, इसने बनाया हुआ बड़ा खूबसूरत सा, ठीक है, यहीं पे हम डिस्कस कर लेते हैं ताकि हमारा टाइम बच जाए। तो स्टाइडर को उसने जो है ना वो हमारे पास दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, या तो ये पैदाइशी तौर पे आप होगा कंजेनिटल, या फिर ये हमारे पास होगा एक्वायर्ड होगा, ठीक है। अब इसकी तीन टाइप थे, इंस्पायरेटरी, एक्सपायरेटरी या बाईफेजिक, वो आपको पता चल गया। वजह क्या है? पैदाइशी तौर पे या उसने क्लियर। अच्छा, इसके अंदर वो कह रहा है ए फिब्रियाइल हो सकता है एक्वायर्ड के अंदर, या फिर हमारे पास होगा फिब्रियाइल। मतलब इन सिंपल वर्ड के उसको इसमें ना फीवर नहीं होगा, लेकिन इसके अंदर जो है ना वो कह रहे हैं कि फीवर के साथ वो प्रेजेंट करेगा और इसको कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा हो जाएंगी। इस यही बताने का मकसद है। कंजेनिटल की वजह क्या हो सकती है? लेरेंगो मलेशिया, लेरेंजियल वेब, जितने भी हमने पीछे पढ़े हैं ना, हेमेंजियोमा। 5 एल बताए थे, 2 सी बताए थे, और एक मैंने बताया था, क्या बताया था यार, दो हमने सी पढ़े थे और एक हमारे पास एस था, सब ग्लॉटिक था। ये वाले सारे इसके अंदर आ जाएंगे जो भी लास्ट हमने पढ़े हैं। बाकी ए फिब्राइल में फीवर किस किस में नहीं होगा? जो पेपिलोमिएटस है ना, या फिर इंजरी है, या कोई फॉरेन बॉडी है, ठीक है, या लेरेंजियल एडिमा है, या एडिनो टॉन्सिलर हाइपरट्रॉफी है, तो इसके अंदर कुछ भी इस तरह का नहीं होगा केस। जबकि फिब्राइल में मैं कह रहा है कि हमारे पास जिनके अंदर एपिग्लोटाइटिस है, एक्यूट लेरेंजाइटिस है, डिप्थीरिया है, जिसके अंदर हमने देखा था बुखार भी उसको हो रहा होता है, ठीक है, इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस है, या पेरिटॉन्सिलर एब्सेसिस है ना, वो सारे के सारे होंगे, ठीक है। तो बाकी इसकी ना इटियोलॉजी इसने स्टाइडर की यही बताई है कि नोज़ के अंदर कोई मसला हो सकता है जिसके अंदर ना क्वाइनल एट्रेजिया है। टंग जो है ना वो कह रहा है हमारे पास मैक्रोग्लॉसिस, अगर किसी की ज़ुबान ज़्यादा लंबी है ना, तो उसके अंदर भी देखा गया स्टाइडर होता है। या नोज़ की हमारे पास जो क्वाइनल एट्रेजिया है ना, क्वाइना नोज़ का है, वहाँ पे एट्रेजिया हो सकता है, तो वहाँ से नाक से भी फिर आवाज़ें आना शुरू हो जाएंगी। मैंडिबल के ऊपर वो कह रहा है माइक्रोगैंथिया है, ठीक है, या फिर पेरी रोबन सिंड्रोम उसने एक लिखा हुआ है, पेरी रोबन सिंड्रोम, वो भी बुक में अंदर लिखी हुई है। फेरेंक्स के अंदर कह रहा है कि कॉन्जेनिटल डर्माइड, कोई ट्यूमर वगैरह होगा ना, तो वो ट्यूमर भी आवाज़ें हमारे पास आएंगी, ठीक है। फिर लेरेंक्स के अंदर वो कह रहा है कि कौन कौन सी कंडीशन है जो स्टाइडर काज करवाती हैं, तो लेरेंक्स के अंदर उसने कहा हुआ कि हमारे पास कॉन्जेनिटल भी हो सकती है, ठीक है। लेरेंक्स की क्यों वजह बनता है?
लेरिक्स के अंदर या मसला होगा, कंजेनिटल कोई मसला होगा, या वो कह रहा है हमारे पास कोई इन्फ्लामेटरी मसला होगा, या फिर हमारे पास कोई नियोप्लास्टिक मसला होगा, या हमारे पास कोई ट्रोमैटिक मसला होगा, या हमारे पास कोई न्यूरोजेनिक मसला होगा, ठीक है, या फिर हमारे पास कोई मिसलेनियस जो है ना वो हमारे पास मसला होगा, ठीक है। तो ये सारे के सारे हमारे पास जो है ना इसमें आ जाएंगे। अब कॉन्जेनिटल में क्या है कि वो लेरेंजियल वेब हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है, हेमेंजियोमास हो गया, ठीक है, वोकल कॉर्ड की पैरालिसिस। इन्फ्लामेटरी में एपिग्लोटाइटिस होगा, लेरेंजियोट्रेकियल डिप्थेरिया, टीबी इन्फेक्शन हो गया। न्यूरोप्लास्टिक में हेमेंजियोमास वगैरह आ जाएंगे, पेपिलोमास आ जाएंगे, कार्सिनोमास। ट्रॉमेटिक में कोई भी इंजरी हो गया लेरेक्स को, फॉरेन बॉडी आ गई, एडिमा आ गया, या एंडोस्कोपी हमने करवाई उसके अंदर इंजरी होगी। न्यूरोजेनिक में कह रहा है कि पैरालिसिस हो जाएगी नर्व की, कोई भी रिकरेंट लेरेंजियल नर्व। मिसलेनियस में वो कह रहा है हमारे पास बंदे को टेटनस था तो इसके अंदर भी वो ना सांस बंद हो जाता है, या फिर किसी को ना टेटनी वगैरह थी। ये थी लेरेंक्स के साथ। अगर तो मसला आ जाए उसकी ट्रेकिया या ब्रोंकाई के अंदर, तो उसके अंदर भी जो है ना वो मुख्तलिफ कंडीशन वो कह रहा है, ट्रेकिया और ब्रोंकाई के अंदर भी हमारे पास कुछ कंजेनिटल कंडीशन आ जाती हैं, कुछ इन्फ्लामेटरी आ सकती हैं, कुछ हमारे पास नियोप्लास्टिक आ सकती है, कुछ हमारे पास ट्रोमेटिक आ सकती है। वही बात है, कंजेनिटल में एट्रेजिया हो सकता है, इन्फ्लामेटरी में ट्रेकियो ब्रोंकाइटिस वगैरह आ सकता है, नियोप्लाज्म में हमारे पास वो ट्यूमर होगा, और कोई फॉरेन बॉडी या स्टीनोसिस जो कर रही है वो ट्रेकिया में। फिर लेयर आउटसाइड दी रिस्पायरेटरी ट्रैक भी हो सकती है, जो कि हमारे पास मतलब सांस के सिस्टम को छोड़ के आउटसाइड कहीं पे कोई मसला आ गया, मतलब गर्दन के ऊपर कोई नेक के अंदर ट्यूमर आके है वो भी करेगा, या फिर कोई एसोफेगस के अंदर अगर कोई मसला है, कोई फॉरेन बॉडी, तो उसके अंदर भी आ जाएगा। इन्फ्लामेटरी में रेट्रोफरेंजियल या रेट्रो एसोफेजियल एब्सेसिस आ गई हैं, या फिर हमारे पास ट्रेकियो एसोफेजियल फिस्टुला है, या फिर किसी को ग्वाइटर है जिसे हम गिलड़ कहते हैं, उनके अंदर भी देखा गया कि सांस आने जाने में आवाज़ें आती हैं। तो बस यही थी मैनेजमेंट किस तरह करनी है। अब आपके पास जब पेशेंट आ गया, आपने कर लिया कि हाँ जी इसकी आवाज़ें आ रही हैं, तो डॉक्टर साहब आपने क्या करना है इसको। आपने सबसे पहले ना, ये बेसिकली एक फिजिकल साइन है, कोई डिजीज़ नहीं है, बीमारी नहीं है ये, ठीक है, ये बीमारियों के साइन है। तो आपने सबसे पहले उससे कंप्लीट हिस्ट्री लेनी है, ठीक है। इसमें क्या होगा, आपने कहना है टाइम ऑफ ऑनसेट आपने देखना है, ठीक है। आया कि ये पैदाइशी तौर पे था, या मरीज़ कहता है कि मैं बिल्कुल बचपन में ठीक था, अभी बस जो है ना चंद दिन पहले जो है ना मुझे ये मसला हुआ है, तो टाइम ऑफ ऑनसेट देखना है। मोड ऑफ ऑनसेट देखना है, अचानक हुई या आहिस्ता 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 आपकी आवाज़ें आना शुरू होगी, तो मोड ऑफ ऑनसेट आपने देखना है। ड्यूरेशन देखना है कि आया कि कितनी देर के लिए होता है ये आवाज़ें आती हैं, या शॉर्ट ड्यूरेशन है या बस सारा दिन ही आती रहती हैं। फिर रिलेशन ऑफ फीडिंग आपने देखनी है सारी की सारी। फिर साइनोटिक स्पेल देखना है कि एयर वे कितना मेंटेन उनका रहता है, वो सारी हिस्ट्री में। फिर पूछना कि आपने कोई फॉरेन बॉडी तो नहीं इंजेस्ट की हुई, ठीक है। फिर लेरेंजियल ट्रोमा तो नहीं हुआ, कि चोट वगैरह तो नहीं लगी, ये सारी हिस्ट्री के अंदर आ जाएंगी। फिर आपने जनाबे वाला क्या करना है, फिजिकल एग्जामिनेशन कर लेनी है। इसके अंदर आपने देखना है कि उसके अंदर कोई स्ट्राइएडर जो है ना वो हमेशा किसी ना रिस्पायरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम के साथ जो है ना वो रिलेटेड होती है, तो आपने बीमारी वो देख लेनी है कि इसको कोई बीमारी तो नहीं है। फिर फिजिकल एग्जामिनेशन में आपने इंस्पायरेटरी और बाईफेजिक नोट करना है कि इसको कब आवाज़ आ रही है, सांस लेते वक्त, छोड़ते वक्त, या दोनों तरफ। तो वो इसी लिहाज से आप लिखेंगे ना रिपोर्ट के ऊपर। फिर करेक्टर क्या है, आया कि वो स्नोरिंग है, या गर्गलिंग साउंड है, या मफल्ड वॉइस है, या हॉर्नेस आती है, ठीक है, या फिर एक्सपायरेटरी वीज है। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि आया कि उसको नेजोफेरेंजियल काज है, फेरेंजियल काज है। हॉर्नेस अगर हो गई तो हमारे पास वोकल कार्ड का मसला है, ठीक है। अगर एक्सपायरेटरी जैसे तो मतलब ब्रोंकियल के अंदर कोई ना कोई मसला है, ठीक है। एक्सपायरेशन में अगर आवाज़ें आ रही तो मतलब ब्रोंकाई के लेवल में मसला है, बाकी ठीक है। फिर साथ में आपने एसोसिएटेड, उसको बुखार तो नहीं है, इससे हमें बड़ी चीज़ें पता चल जाती हैं, कोई इन्फेक्शन तो नहीं चल रहा लंग्स के अंदर। फिर आपने देखना है कि नोज़ का एग्जामिन कर लेना, उसकी ज़ुबान देख लेनी है, टंग, ये फिजिकल एग्जामिनेशन में आ जाएंगे। फिर जॉ उसका देख लेना है, ठीक है। अब हमारे पास ये फिजिकल एग्जामिनेशन होगी, पहले हिस्ट्री, फिर हमने फिजिकल एग्जामिनेशन। नंबर थर्ड पे आपने क्या करना है, रेडियोलॉजी कर लेनी है। एक्सरे कर लेना चेस्ट का, आया कि उसको टीबी शीबी तो नहीं है, कोई और मसला तो नहीं है। सॉफ्ट टिश्यू ऑफ नेक को देख लेना, सीटी करवा लेनी है। फ्लोरोस्कोपी जो है ना वो चेस्ट की मूवमेंट आपने चेक करनी है कि आया कि सही मूवमेंट आ रही है, ये इंस्पायरेटरी के अंदर अंदर बाहर तो नहीं हो रही। फिर टोमोग्राफी वो कह रहा है ताकि हम मेडिएशनल लिम्फ नोड कर लें। फिर एसोफेजियोग्राम, एसोफेगस को अच्छे से चेक कर लेना है। फिर एंजियोग्राफी दिल की देख लेनी है। फिर वेसल की सीटी स्कैन कर लेनी है।
ज़ीरो रेडियोग्राफी, डायरेक्ट लेरिंगोस्कोप एनेस्थीसिया दे के उसकी लेरिंगोस्कोपी कर लेनी है। फिर जनरल एनेस्थीसिया में आपने इवन अगर ज़रूरत पड़े तो ब्रोंकोस्कोपी भी कर ले, और ब्रोंकोस्कोपी मैंने लाइव अपनी देखी हुई, मैंने अपने फादर की करवाई थी ये, ठीक है, किसी दौर में। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह वो काफ़ी सेहतमंद है। तो ट्रीटमेंट में क्या है, आपने ट्रीट करना जो भी आपको इसके अंदर कार नज़र आए, इसको ट्रीट करेंगे तो आपका ये फिजिकल जो साइनस टाइटर ठीक हो जाएगा। दैट्स ऑल अबाउट दिस चैप्टर। होपफुली कुछ ना कुछ आपको समझ आ गया होगा। ये इंस्पायरेटरी टाइटर ऊपर मसला है, बाईफेजिक में यहाँ पे है, और एक्सपायरेटरी में ब्रोंकस के ऊपर कोई ना कोई मसला है। तो ये आपको बना काफ़ी हेल्प कर देगी डायग्राम, ठीक है। इंस्पायरेटरी, बाईफेजिक या एक्सपायरेटरी मसला, ये आपको ओमेगा शेप्ड वो मिल रहा है वोकल कार्ड, ठीक है। ये आपको वेब वहाँ पे अब लेरेंजियल वेब दिख रही है, ये मैंने आपको टेबल बता दिया। क्वाइनल ट्रेजिया, टंग, मैंडिबल, फेरिंग्स का मसला है ये भी बता दी। मैनेजमेंट में हिस्ट्री लेनी है, फिजिकल एग्जामिनेशन, बाकी इन्वेस्टिगेशन रेडियोलॉजिकल में देख लेनी है, सॉफ्ट टिश्यू एक्सरे, सीटी, एसोफेगोग्राफ, एंजियोग्राफी, बाकी माइक्रो लेना, ब्रोंकोस्कोपी भी कर सकती है एनेस्थीसिया दे के। ट्रीटमेंट क्या है, जो आपको काज नज़र आ रहा है उसको पकड़ कर ट्रीट कर दो। दैट्स ऑल अबाउट दिस चैप्टर। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।